हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। तो गाइस आज मैं आपको दिखाऊंगा अपने घर के सारे परिंदे और अपनी बिल्ली दिखाऊंगा जिसका नाम है सिम्बा। और मैं आपको अभी अपने घर के सारे परिंदे ऊपर से नीचे सब कुछ दिखाता हूँ। आ जाएं, ऊपर चलते हैं। ये देखें गाइस, ये मेरे हैं, ये मेरी फिंचे हैं ये मेरी। और ये हैं मेरे कज़न के, फिशर है, लवबर्ड है और लोटिनो है, सारे हैं ये तोते। गाइस चलें अभी नीचे चलते हैं। तो मैं आपको नीचे जा रहा हूँ और नीचे जाके मैं आपको दिखाता हूँ नीचे के तोते, नीचे के ऑस्ट्रेलियन तोते दिखाता हूँ मैं आपको। पहले आ जाएगा, ये ऑस्ट्रेलियन तोते और ये भी ऑस्ट्रेलियन चले गाइस। और मैं आपको दिखा सारे भी परिंदे तो नीचे जावा तोते देखें गाइस। ग्रे जावा है, ये देखें, ये वाइट है, ये है नीचे हमारे। गाइस आपको वीडियो कैसी लगी? अभी मैं आपको अपनी दिखाता हूँ सिम्बा। सिम्बा कहाँ है? सिम्बा ये देखिए गाइस, ये पागल है, ये हर वक्त सोती रहती, ये लेट लेट के सोती रहती है हर वक्त। तो गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में बताएगा और इस वीडियो पे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेगा। कल की वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।